अगर आपको भी 3 तार वाले पंखे कनेक्शन करना नहीं आते हैं, बताऊंगा आसान तरीका। फालतू दिमाग लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है। ज़्यादातर न्यू टेक्नीशियन को है कॉमन वायर पता नहीं कर पाते हैं, तो बताऊंगा आसान तरीका। आपने 3 तारों में से ये चेक करना है कौन सी दोनों तार में बल्ब बिल्कुल डिम ग्लो करता है। बाकी आपने कुछ दिमाग नहीं लगाना। जहाँ पे है देख सकते हैं तो बल्ब फुल ग्लो कर रहा है। अभी दूसरी बार लगाते हैं तो फुल ग्लो कर रहा है। अभी इन दोनों तारे बल्ब डिम ग्लो कर रहा है। जहाँ पे डिम ग्लो करता है उसकी सामने वाली वायर होती है, चाहे किसी भी कलर की वायर है, वो कॉमन वायर होती है। जैसे कि इसकी व्हाइट कलर की कॉमन है। अभी हमने व्हाइट कलर की कॉमन बना दी है, रेड और ब्लू हमने है कैपेसिटर की वायर बना दी है। अभी कॉमन वायर पे हम सप्लाई देते हैं और रेड पे देते हैं तो पंखा घूम रहा है। अभी हम ब्लू सप्लाई देते हैं तो पंखा घूम रहा है।